दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसा परिंदा देखा है जो पूरे दिन अपनी आंखें खोले बिना सोता रहता है? मिलिए अल्लाह की बनाई एक अनोखी मखलूक पोटू से। ये परिंदा न सिर्फ अजीब है बल्कि इसके बारे में कुछ ऐसे दिलचस्प फैक्ट्स हैं जो आपके होश उड़ा देंगे। पोटू की सबसे खास बात इसकी बड़ी बड़ी आंखें और अजीबो गरीब शक्ल। अल्लाह की कुदरत देखिए, ये अपनी आंखें लगभग बंद रखते हुए पेड़ की टहनी पर बैठ जाता है और ऐसा लगता है जैसे वो पेड़ का ही हिस्सा हो। पोटू रात में शिकार करता है और इसकी पसंदीदा डिश है कीड़े मकोड़े। और जानकर हैरानी होगी कि ये परिंदा बिना हिले डुले घंटों तक एक ही जगह पर बैठा रहता है ताकि शिकारी इसे पहचान न सके। इसकी आवाज भी उतनी ही डरावनी होती है जितनी इसकी शक्ल। लोग इसे जंगल का घोस्ट बर्ड भी कहते हैं क्योंकि रात में इसकी आवाज सुनकर रूह कांप जाती है।